सो हेलो एवरीवन, आई होप आप लोगों को मेरी आवाज़ बहुत ही अच्छे से आ रही होगी। एंड चलिए इस वीडियो में सॉल्व करते हैं के वी एस जे एस ए का टीयर 2 का टीयर 3 का टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, ये इंग्लिश का करेंगे। ये के वी एस एन वी एस और ई एम आर एस तीनों के लिए बेनिफिशियल है। आपको ये देखकर पता चलेगा कि टाइपिंग करने की क्या स्ट्रेटेजी रहती है। तो मैंने ये खोल लिया है ए आर टाइपिंग की वेबसाइट। ये आप इसमें आपको थोड़ा सा 3 बार फ्री मिलता है, उसके बाद आपको इसका पेड कोर्स लेना पड़ता है, इसलिए। और जो वीकली इसके जो चलते हैं वो आपको फ्री होते हैं, वो आप कर सकते हो। जैसे कि अभी इसका ये चल रहा है कि इसका तो 4,565 बच्चों ने इसको अटेम्प्ट किया है, इंग्लिश वाले को। ठीक है, तो चलिए देखते हैं एक बार अपने भी सॉल्व करके कि अपनी टाइपिंग स्पीड क्या रहती है। काफ़ी दिनों बाद कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले मैंने सीजल की करी थी। सीजल 2025 की टाइपिंग देके आया था, उसमें मैं पास हो गया था। 2024 की भी दी थी मैंने, वो उसमें भी पास हो गया था मैं। बस छोड़े हुए टाइपिंग काफ़ी टाइम हो गया है। तो चलो एक बार देख लेते हैं, एक बार ट्राई करके। तो एक बार लॉगिन करना पड़ेगा शायद इसमें, तो मैं चलो लॉगिन कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैंने लॉगिन कर लिया है इस पर। एंड लॉगिन करने से पहले आपको, अगर आपने इसका अकाउंट नहीं बनाया तो आपको यहाँ से अकाउंट बनाना पड़ेगा पहले, तभी इस पर आप लॉगिन कर सकते हो। ठीक है, सो यहाँ पर हम जाएंगे ऑल एग्जाम्स टाइपिंग पे। ठीक है, यहाँ पर जाएंगे के वी एस पे, एंड इंग्लिश वाली ये रही। चलिए स्टार्ट करते हैं भाई। एक मिनट, मैं ज़रा ये टेलीग्राम बंद कर देता हूँ। तो आज का जो अपना टारगेट था वो कौन सा वाला पैसेज था? हाँ, सेलेक्ट फॉर स्पेशल पैसेज। ठीक है, टाइपिंग लैंग्वेज सेलेक्ट कर ली हमने, इंग्लिश। आज की डेट सेलेक्ट कर ली। ठीक है, तो आज का जो हमारा पैसेज है वो है हमारा, चलिए ये वाला करते हैं। वाई ओ आर एस नो यूज थ्रू इनफ इन इंडिया। ठीक है, ये वाला करते हैं, या द इनसाइड ऑफ द फर्स्ट मैन करते हैं। इनपुट लिमिट ये हो गई, एंड ये अपनी 10 मिनट की होगी टोटल। ठीक है, नेक्स्ट कर लिया। आपको कीबोर्ड वगैरह पहले से सेट करके बैठना है, ऐसे बैठना है जैसे आपको टाइपिंग करते हुए हाथों में कोई ज़्यादा मूवमेंट ना करना पड़े, जैसे कलाइयों का। आराम से स्टेबल होकर रखी रहें। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है, एंड ये आपके आ गया, नाम लिख के आ जाए। 3250 की डिप्रेशन का है इंग्लिश में। इसमें आपकी इंग्लिश की 35 WPM चाहिए। 10 मिनट की वही सब इंस्ट्रक्शंस आ गए, आप लोग इसे पढ़ के देख लेना भाई आराम से, वीडियो को पॉज करके। मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ, फुल स्क्रीन कर लिया इसको, एंड भी टाइम स्टार्ट हो गया ऑलरेडी। तो वो उस पर बैक स्पेस काम नहीं कर रहा है भाई। अबे तेरी यार, बैक स्पेस काम नहीं कर रहा, तो ये थोड़ी और टफ पड़ रही है यार। तो हमें थोड़ा सा देख देख के टाइप करना है, क्योंकि यार गलत टाइप हो जाए तो हमारी ज़्यादा एरर काउंट हो जाएंगी। अबे यार, अबे यार ये थोड़ी टफ है कंपेयर टू।
यहाँ पे मेरी एक्यूरेसी बहुत कम आई भाई, एंड टोटल की स्ट्रोक्स भी मेरे काफ़ी कम आए। 3250 में से 1790 टाइप हो पाए। टोटल वर्ड्स टाइप इतने, टोटल रॉन्ग वर्ड 45 शब्द गलत हुए, पर बैकग्राउंड स्पीड इतनी आई भाई। और बैक स्पेस तो इसमें बंद ही था यार। नेट स्पीड 31 रही। स्टेटस रहा अनक्वालिफाइड। ठीक है, तो ये पहली बार मैंने टेस्ट दिया नए टाइप का, तो अनक्वालिफाइड आया। अब मैं धीरे धीरे इम्प्रूव करूँगा, तो इसको जो है अगली वीडियो में आपको क्वालिफाई करके दिखाऊंगा। ठीक है, सो यार ये गड़बड़ थी, जैसे कि यार बैक स्पेस में बहुत ही दिक्कत रही, क्योंकि एक बार आपने जो टाइप कर दिया वो वापस चेंज नहीं हो सकता था। ठीक है, ये डिटेल कंपैरिजन है। एंड तो आप लोग भी एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना, देखना आपकी कितनी ऐसी स्पीड आ रही है। और भाई अभी से टाइपिंग इसकी टफ होने वाली है, क्योंकि बैक स्पेस नहीं है। बाकी आप लोग भी एक बार ज़रूर प्रैक्टिस करना, क्योंकि मुझे लग रहा है टाइपिंग में ज़्यादातर बच्चे आउट हो जाएंगे इसी चक्कर में। तो मैंने तो अब सबक सीख लिया भाई, आप लोग इसको हल्के में ना लें बिल्कुल भी। चलिए इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। बाकी आप लोग ने अगर दिया हो तो अपनी टाइपिंग मुझे बताना, स्पीड कितनी आई कमेंट में। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।